लकड़ी हो या पत्थर, आपकी सोच को हम देंगे नया आकार। श्री श्याम हैंडीक्राफ्ट और सीएनसी केयरिंग अब कुचामन सिटी में लेकर आया लकड़ी, पत्थर और कई तरह की डिजाइनिंग और कटिंग की बेहतरीन सुविधा। यहाँ मिलता है लकड़ी के दरवाजे, खिड़कियां, जाली गेट और हर तरह के सीएनसी कटिंग और एंग्रेविंग का काम। चाहे एमडीएफ, डब्ल्यूपीसी, पार्टिकल बोर्डर, वुड, स्टोन, मार्बल, ग्रेनाइट, ग्वालियर स्टोन या कोरियन स्टोन, सब पर मिलता है शानदार फिनिश। और यहाँ की लोकेशन है न्यू बस स्टैंड से 200 मीटर आगे करनी धर्मकाटा के सामने, स्टेशन रोड, कुचामन सिटी। तो आज ही संपर्क करें मिट्ठू राम जी राजौरिया और मुकेश राजौरिया से स्क्रीन पे दिए गए नंबरों पर। श्री श्याम हैंडीक्राफ्ट, जहाँ हर डिजाइन बने एक यादगार पहचान।